हाय फ्रेंड्स, आज अपन बात करेंगे सिनिकोट सिरप के बारे में, जो कि दुबई की एक फेमस ब्रांड है सिनिकोट सिरप। इसके अंदर क्या क्या इंग्रेडिएंट होते हैं और ये कौन से कप के अंदर काम में आती है और इसकी जो प्राइस है वो क्या प्राइस होती है, क्योंकि बहुत सारी जो लोग हैं वो जानना चाहते हैं कि दुबई के अंदर कौन कौन सी ब्रांड्स अवेलेबल है। तो अपन बात करते हैं सिनिकोट सिरप। इसके अंदर जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है वो है ब्यूटामिरेट साइट्रेट, और जो कप सिरप है ये एंटीटसिव कप सिरप है, जो नॉन प्रोडक्टिव कप होता है कॉमन कोल्ड के कारण, उसके अंदर ये काम में आती है। और एक्यूट कफिंग फ्लिट फिट्स और वेरियस कोजेज, इसके अंदर जो ये कप सिरप काम में आती है। इसका जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है वो है ब्यूटामिरेट साइट्रेट। तो अपन इसके डोजिंग की बात करते हैं। सिनिकोट जो सिरप है वो चिल्ड्रंस 3 to 6 ईयर ऑफ एज, जो रिकमेंडेड डोज है 5 ml 3 टाइम्स डेली। चिल्ड्रन 6 to 12 ईयर्स एज 10 ml 3 टाइम्स। एडोलसेंस 12 ईयर्स ऑफ एज 15 ml 3 टाइम्स। और एडल्ट्स जो डोज है वो 15 ml है 4 टाइम्स के लिए। इसकी अपन मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो GSK की मैन्युफैक्चरिंग है और ये स्विट्ज़रलैंड के अंदर बनती है। अपन इसकी प्राइस की बात करते हैं, जो प्राइस है 29 और 50 पिल्स दुबई के अंदर। ये सिनिकोट सिरप आप बोतल ये देख सकते हो किस तरीके की इसकी जो डिज़ाइन की हुई है और मैन्युफैक्चरिंग GSK की है इसकी। थैंक यू।